नमस्ते पाइनियर। आज हम आपको पाइनियर के जेड सीरीज़ में कैसे ऐप रेडियो लाइव की आईडी बनानी है और इसको कैसे यूज़ करना है, इसके लिए आप अपने एप्पल आईफोन में ऐप रेडियो और ऐप रेडियो लाइव ऐप डाउनलोड करो। इसमें आप एप्पल कारप्ले भी चला सकते हैं और इसमें आप यूट्यूब भी चला सकते हैं। इस ऐप के थ्रू आप यूट्यूब चला सकते हैं, अपने फ़ोन का फ़ोटोज़, अपने फ़ोन का MP3 और नेविगेशन भी चला सकते हैं। इन दोनों ऐप्स को डाउनलोड करना है। एप्पल आईफोन 5, एप्पल आईफोन 5s, 6, 6s और अबव सभी फ़ोन्स में आप इसको चला सकते हैं। इसकी परमिशंस को आपने अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद ऐप रेडियो लाइव को ओपन कीजिए। ऐप रेडियो लाइव की ऐप ओपन करने के बाद इसमें आप अपना अकाउंट क्रिएट करोगे। अकाउंट क्रिएट करने के लिए इन डिटेल्स को फिल करना है। क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है, एग्री करना है इसको। एग्री करके इन डिटेल्स को फिल करना है। मेरी इस गाइडेंस के 3 पार्ट्स रहेंगे। तीनों पार्ट्स को देखना है। इससे आप अपने फ़ोन में यूट्यूब, नेविगेशन, फ़ोन की फ़ोटोज़, फ़ोन का MP3 डाटा यूज़ कर सकते हैं। एप्पल फ़ोन के मैप्स यूज़ करने के लिए आपको नेवी मैप्स की ऐप डालनी होती है। वो आपको मैं वो मेरी वीडियो नेक्स्ट जल्दी आपको आ जाएगी। इन डिटेल्स को फिल करने के बाद पार्ट टू देखिए। वॉच नेक्स्ट पार्ट।